Good morning students, I am Ashutosh and you are welcome to my online English classes। बच्चों आज LSW of English के पार्ट 29 में आज हम जानेंगे साउंड ऑफ AND, दैट इज एंड। AND का साउंड आता है एंड की तरह। तो आइए जानते हैं AND लगे हुए कुछ शब्द, राइमिंग वर्ड्स और उसको पढ़ने के तरीके, कैसे करेंगे उसका उच्चारण और फिर उसके क्या आएंगे मीनिंग। तो चलिए सीखते हैं। HAND इसको हम लोग पढ़ेंगे हैंड, ठीक है। HAND हैंड, हैंड मीन्स होता है हाथ। LAND लैंड, लैंड मीन्स भूमि, जमीन। STAND इसको पढ़ेंगे स्टैंड, स्टैंड मीन्स खड़ा होना, ओके। आगे है BAND इसको पढ़ेंगे बैंड, बैंड मीन्स पट्टी, बैंड मीन्स गिरोह, बैंड मीन्स गैंग, लोगों का समूह होता है ना। अच्छा आगे है SAND इसको पढ़ेंगे सैंड, सैंड मीन्स बालू, सैंड मीन्स बालू, हाँ। और ये है आपका थाउजेंड, थाउजेंड, ओके। थाउजेंड मीन्स हजार, थाउजेंड मीन्स हजार। ये है आपका ग्रासलैंड, ग्रासलैंड मतलब घास का मैदान, ओके। ये है आपका मल्टीप्लिकेंड और इसका मीनिंग होगा, आप जानते हैं जब हम लोग कोई चीज़ मल्टीप्लाई करते हैं तो उसमें दो चीज़ें होती हैं मल्टीप्लाई करने के लिए, और दाहिने साइड में होती हैं इक्वल टू के दाहिने साइड में वो आपका होता है प्रोडक्ट। तो मल्टीप्लाई करते हैं तो उसमें एक होता है मल्टीप्लायर और दूसरा होता है मल्टीप्लिकेंड, ठीक है। तो ये वही मल्टीप्लिकेंड है। यदि आप हिंदी बोलना चाहेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा गुण्य। एक होता है गुणक और एक होता है गुण्य, ठीक है। तो ये है मल्टीप्लिकेंड। आगे है अंडरस्टैंड, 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 अंडरस्टैंड का मतलब होता है समझना। तो आप सब में क्या देख रहे हैं, आवाज़ आती है एंड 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 एंड, ठीक है। तो ये है आपका अंडरस्टैंड, ठीक है। अंडरस्टैंड दिख रहा है बच्चों, हाँ। तो ये हो गया अंडरस्टैंड। तो बच्चों उम्मीद है आप समझ गए होंगे, सीख गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।